بسم الله الرحمن الرحيم. القرآن حياتي. The Quran is my life, the way to connect with Allah subhanahu wa ta'ala. वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुह। इंशाल्लाह सूरह अनआम आयत नंबर 151 टू 153 देखते हैं। इंशाल्लाह बड़ी खूबसूरत आयतें हैं। अल्लाह सुबहाना ताला यहाँ पर मज़ीद हमें बता रहे हैं कि खाने पीने के अलावा भी चीज़ें मैंने हराम की हैं। वो क्या चीज़ें हैं इंशाल्लाह देखते हैं। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون। ए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप कहें आओ इधर मैं पढ़कर सुनाऊं क्या हराम किया तुम्हारे रब ने तुम पर। अल्लाह ने हराम किया है कि शरीक करना अल्लाह के साथ किसी को, यानी तुम किसी को उसके साथ शरीक मत करो, और वालिदैन के साथ अच्छा बर्ताव करना, और ना कत्ल करना तुम्हारी औलादों का मुफलिसी के डर से। हम रिस्क देते हैं तुम्हें भी और उन्हें भी हम ही देंगे, और ना तुम करीब जाना बेहयाई के, चाहे उसका ज़ाहिर पहलू हो या छुपा हुआ हो, ना तुम कत्ल करना किसी जान का जिसे महतरम बनाया अल्लाह ने मगर हक के साथ। इसकी वसीयत करता है तुम्हें अल्लाह इस क़ुरान के ज़रिए ताकि तुम अक़ल का इस्तेमाल करो। सुबहानअल्लाह। आयत नंबर 152। वला तक़रबू मालल यतीम इल्ला बिल्लती हिय अहसन हत्ता यबलुग अशुद्दह وأوفوا الكيل والميزان بالقسط لا نكلف نفسا إلا وسعها وإذا قلتم فعدلوا ولو كان ذا قربى وبعهد الله أوفوا ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون। और अल्लाह ने ये भी हराम किया है, ये भी बातें हैं, और ना तुम करीब जाना यतीम के माल के मगर सिर्फ अच्छी नियत से, यहाँ तक कि वो पहुँच जाए अपनी समझ बूझ की उम्र को, और पूरे करो नाप और वज़न इंसाफ के साथ। नहीं हम बोझ डालते किसी भी नफसर मगर उसकी ताकत के जितना, और जब भी कहो तुम तो अदल किया करो गैर जानदारी से नहीं, यानी अदल के ऊपर इंसाफ पर बात किया करो, चाहे वो मामला तुम्हारे करीबी रिश्तेदार का ही क्यों ना हो, और अल्लाह से किए हुए वादे को पूरा करो। यानी ये बताया जा रहा है कि अगर ये सब काम नहीं करते हैं तो गोया कि वो भी हराम होता है। इसकी वसीयत करता है अल्लाह तुम्हें इस क़ुरान के ज़रिए ताकि तुम अपना तस्किया करो, अपना जो है वो सुधार कर लो, यानी नसीहत पकड़ लो। ओके, आयत नंबर 153।
ओके وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوهُ وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ فَتَفَرَّقَ بِكُمْ عَن سَبِيلِهِ ذَلِكُمْ وَصَّاكُمْ بِهِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں بے شک یہ راستہ میرا سیدھا ہے اور جو اتباع کرے اسی راستے کی اور نہ اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ کہہ رہے ہیں پھر اسی راستے کی اتباع کرو اور نہ اتباع کرو یعنی کسی اور دوسرے راستے کی پیروی مت کرو, فالو مت کرو. کیا ہوگا اس سے, ہوگا کیا, ورنہ وہ تمہیں ہٹا دیں گے اس کے راستے سے. سبحان اللہ, کتنی فیکٹ دیکھی اس بات میں. کتاب و سنت کے انسان کسی اور فرقے میں پڑھتا ہے, تفرق میں پڑھتا ہے, تو وہ اللہ کے راستے سے ہٹانے کا سبب بنتی ہے. اس کی وصیت تمہیں کرتا ہے اللہ, یعنی اس تمام باتوں کی, اس قرآن کے ذریعے, تاکہ تم اپنے آپ کو بچانے کی فکر پیدا کرو. سبحان اللہ, تاکہ انسان بچتے ہوئے زندگی گزارے, اللہ سے ڈرتے ہوئے زندگی گزارے. چلیے انشاءاللہ سورۃ الانعام میں جو ہے وہ آیت نمبر 151 سے جو ہے وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا میسج دے رہے ہیں وہ دیکھتے ہیں. جیسے کہ کل ہم لوگوں نے کچھ باتیں ایسی کی تھی کہ آج ہمارے سماج میں دیکھیے, یا پھر جن کو علم نہیں ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اپنی کتاب میں بہت ساری چیزیں حرام کہی ہیں. اچھا, حرام سے کیا مراد ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے منع فرمایا ہے کہ یہ مت کرو, لیکن انسانوں نے دیکھیے کہ حرام اور حلال کی جو ایک پاور ہے, ایک اتھارٹی ہے, وہ اپنے ہاتھ میں لے لیا اس نے. کسی بزرگ, کسی پیر, کسی کے بھی کہنے پر آج جو ہے لوگ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی حلال کردہ چیز کو بھی اپنے اوپر حرام کر لیتے ہیں. بہت ایگزامپلس میں نے آپ کو دی تھی. اکثر کھانے پینے کے تعلق سے ہی میں بتاؤں اگر آپ کو, ایسے کافی لوگوں سے یو نو الحمدللہ موقع لگتا رہتا ہے کسی نہ کسی سے بات کرنے کا, یا ہمارے گھر پہ بھی کوئی آتا جاتا ہے, ہاں میں یہ نہیں کھاتی وہ نہیں کھاتی, جب میں وجہ پوچھتی ہوں ان سے تو اللہ کی پناہ, مسلمان ہوتے ہوئے انسان ایسا عقیدہ رکھتا ہے, وہ ہمارے پیر صاحب نے منع کیا ہے گوشت نہیں کھانے کا, اس کا گوشت نہیں کھانے کا, اس کا گوشت نہیں کھانے کا. تو یہ دیکھیے کہ یہ باتیں ظاہر کرتی ہے کہ نعوذ باللہ, ثم نعوذ باللہ, کہ آپ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے حکم کے آگے جو ہے وہ ایسے بندوں کے حکم پر عمل کر رہے ہو, جس کا مطلب اللہ سبحانہ تعالیٰ خود فرما رہے ہیں میں نے اس کی کوئی تمہیں سند نہیں دی, میں نے اس کی کوئی پرمیشن تمہیں نہیں دی کہ تم دوسروں کی باتوں کو میری باتوں کے آگے امپورٹنس دو. کھانے پینے کے تعلق سے ہی نہیں, انسان سوچتا ہے بس یہی چیزیں ہوتی, نہیں. اب آئیے وہ لسٹ آ رہی ہے آگے آیت نمبر فرام 151, کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ آگے بتا رہے ہیں کہ کیا کیا چیزیں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حرام کری ہے. حیرت ہوگی آپ میں سے جو لوگ اللہ کے کلام کو ترجمے سے پہلی دفعہ پڑھ رہے ہیں یا سن رہے ہیں یا سمجھ رہے ہیں, بڑی حیرت کی بات ہے. ٹھیک ہے, دیکھتے ہیں انشاءاللہ. تو آیت نمبر 151 میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرما رہے ہیں قُلْ تَعَالَوْا أَتْلُ مَا حَرَّمَ رَبُّكُمْ عَلَيْكُمْ أَلَّا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وَلَا تَقْتُلُوا أَوْلَادَكُمْ مِنْ إِمْلَاقٍ. اے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم, آپ کہہ دے آؤ تم سب, میں پڑھ کر سناتا ہوں کیا حرام کیا ہے تمہارے رب نے تم پر. آری بات سمجھے, سب سے پہلی چیز حرام کی لسٹ میں جو آتی ہے and that is اللہ تشرکو بہ شیئا. سب سے پہلی چیز یہ ہے حرام کہ تم اللہ کے ساتھ کسی کو شریک کرو, شرک حرام ہے. تو سوچیے آپ, آج اکثریت مسلمان کی شرک کو شرک نہیں سمجھتی ہے, اللہ سبحانہ تعالیٰ کو چھوڑ کر کسی اور کو پکارتی ہے, کسی اور کے نام کا کھاتی ہے, وہ کھایا ہوا وہ پکارا ہوا. آپ سوچئے کہ ایسے لوگوں کی زندگی میں کیسے امن سکون اور اللہ کی رحمت آ سکتی ہے, کبھی نہیں.
सबसे पहली चीज, सबसे पहले अल्लाह सुभान व तआला ने खुद को रखा है, मेरे साथ किसी को शरीक मत करो। बहुत सिंपल सी बात मैं आपसे कहूं, जो इंसान अपने रब के साथ ईमानदार नहीं होता है ना, वो उसके बंदों के साथ भी ईमानदार नहीं हो सकता है। चाहे वो रिश्तों की बात हो, चाहे वो जॉब की बात हो, चाहे वो किसी भी जिम्मेदारी की बात हो, ऐसा इंसान जो अपने रब के साथ बहुत ईमानदारी से सिर्फ उसकी इबादत करता है, तो वो अपने बंदों के साथ भी मामलात में बहुत प्रॉपर रहता है, बहुत ईमानदारी से रिश्तों को निभाता है, जिम्मेदारियों को निभाता है, अब और न किसी का हक मारता है, क्योंकि वो रब ताला का हक नहीं मार रहा है। और शिर्क को सबसे बड़ा जुल्म कहा गया है। इंशाल्लाह हम सूरह लुक्मान तक पहुंचेंगे, वहां देखेंगे इन्ना शिर्क लज़ुल्मुल अज़ीम। सोचिए जरा, जुल्म कहा गया है। जुल्म से मुराद हम समझते हो मार धार, मारा मारी, सर फोड़ दे, मुंह फोड़ दे, यही होता नहीं। जुल्म की डेफिनेशन अगर आप देखें, हकदार को उसका हक ना देना। शिर्क को क्यों जुल्म कहा गया है? इसलिए कि रब ताला का जो हक है वो बंदे नहीं देते हैं, इसलिए जो है वो शिर्क को जुल्म कहा गया है। अच्छा, उसमें इंसान क्या सोचता है कि नाउज बिल्ला वो अल्लाह का कुछ बनाया बिगाड़ रहा है? नहीं, बल्कि अल्लाह सुभान व तआला कहते हैं ये अपना ही जो है वो बुरा कर रहे हैं, ये मेरे साथ किसी को शरीक करके अपने ऊपर ही जुल्म कर रहे हैं, कि ये जो है मेरा हक नहीं दे रहे हैं, और कयामत के दिन फिर इनको भी इनका हक नहीं मिलेगा। सोचिए आप जरा, जीते जी इंसान अपने आप को जहन्नम का मुस्तहिक बनाने लगता है। अल्लाह सुभान व तआला ने खुद के बाद नंबर टू पे रखा है वह बिल वालिदैन एहसाना, कि अपने पेरेंट्स के साथ अच्छा बर्ताव करो। कितना जरूरी है आज देखिए, कि मैंने कहा ना कि जो इंसान अपने रब के साथ ईमानदार होगा ना, वही अपने पेरेंट्स के साथ, क्योंकि देखिए कि इंसान का सबसे पहला रिश्ता पेरेंट्स से जुड़ता है दुनियावी एतबार से। ऐसा अलग बात है कि अल्लाह सुभान ताला ने जब दुनिया बनाई तो सबसे पहला रिश्ता अल्लाह सुभान ताला ने हस्बैंड वाइफ का बनाया, लेकिन दुनिया में बच्चा जब पैदा होता है तो सबसे पहले तो पेरेंट्स से रिश्ता जुड़ता है ना उसका। पहले उसको सबसे पहले माँ बाप मिलते हैं, और फिर उसके बाद जो दूसरे रिश्ते उसको पता चलते हैं। पेरेंट्स के साथ अच्छा सुलूक करने का हुक्म दिया जा रहा है। जो बच्चे अपने पेरेंट्स के साथ अच्छे बर्ताव नहीं करते हैं, दैट मीन्स वो हराम काम कर रहे हैं। तो ऐसे बच्चा कैसे अपनी जिंदगी में कामयाब हो सकता है जो अपने पेरेंट्स का ही हक ना दे? बहुत अफसोस होता है बच्चों को देखकर कि बच्चे थोड़ा पढ़ लिख लेते हैं तो सोचते हैं कि हम अपने पेरेंट्स से बहुत आगे निकल गए, हम जो चाहे इनको बोल दें, जो चाहे इनको सुना दें। पेरेंट्स भी मुझे समझ नहीं आता है कि इतना अपने आप को कैसे बच्चों के सामने बेबस कर लेते हैं, कि उनकी हाँ में हाँ मिलाना, उनकी एक एक बात पर जो है भरोसा कर लेना, या उनकी बात को मान लेना। पेरेंट्स को इतना कमजोर नहीं रहना चाहिए। बच्चे उनकी जिंदगी में कितनी भी बड़ी एज को पहुंच जाएं, वो पेरेंट्स से छोटे ही रहेंगे हमेशा, कभी भी वो उनकी उम्र से आगे नहीं बढ़ सकते हैं। तो देखिए कि मैं आप लोग को समझा रही हूँ। अक्सर जब पेरेंट्स मुझसे शिकायत करते हैं बच्चों की ना, मैंने कहा आपने अपने आप को उनके हवाले क्यों किया, उनके ताबे में क्यों चली गई आप, बल्कि अपने ताबे में उनको रखिए। जरा बच्चा ऊंची आवाज में बात करे ना तो घसीट के एक तमाचा मारे उसको, तुम्हारी इतनी मजाल, तुम अपनी माँ के सामने ऊंची आवाज में बात करती हो। इस कदर अपने बच्चों पे कंट्रोल रखें कि वो आप नजरें उठाए तो वो समझ जाए कि आप क्या कहना चाहती हैं। और ये तरबियत हमको शुरू से देनी पड़ती है। आपका बच्चा 14-15 साल का हो गया, 14-15 साल की उम्र में देखिए बच्चा बागी बन जाता है। आप उसको कितना भी समझाएंगे, वो आपको अपना दुश्मन ही समझेगा। बच्चे सोचते हैं भाई हमारे माँ बाप हमको प्यार नहीं करते, जब एक उम्र को पहुंचते तो उन्हें समझ आता है कि नहीं नहीं ये एक तरबियत का हिस्सा था, जो मेरे पेरेंट्स मेरे ऊपर सख्ती करते थे या मुझे किसी चीज के लिए मना करते थे। उस वक्त तो उसको समझ आएगी, तो कम से कम आपके आपके लिए उसके दिल में कुछ तो आएगा ना। लेकिन आप उसको गलत काम पे रोक नहीं रहे हैं, आप उसके गलत काम में उसका साथ दे रहे हैं, तो बच्चा कभी आपकी इज्जत नहीं करेगा, कभी भी नहीं। मैं तो देखिए कि पेरेंट्स को एक ही मैसेज देना चाहती हूँ, आप अपने बच्चों को अल्लाह का बना दे, वो बच्चा खुद बखुद आपका बन जाएगा।
एक उम्र को जब वो पहुंचेगा तो वो इस कदर आपकी रिस्पेक्ट करेगा, मोहब्बत करेगा कि मेरी माँ इतनी अच्छी थी, मेरे बाप इतने अच्छे थे कि उन्होंने रब जैसा साथी मुझे दिया, मैं अल्लाह से मेरी जो है वो यानी इंट्रोडक्शन करवाया, अल्लाह की मोहब्बत मेरे दिल में आई। जब उस बच्चे को इस चीज की अहमियत पता चलेगी तो वो दिल से आपको चाहेगा। आज हाल क्या है पेरेंट्स का कि सोचते हैं कि बच्चा हमारा हक नहीं दे रहा, तो हमें ये भी देखना है कि भाई बच्चों के हमने हक कितने हैं। आज इंग्लिश मीडियम में तालीम दिला देते सोचते हम हक अदा कर रहे हैं, नहीं। आप जब तक अपने बच्चों को दीन की तालीम नहीं देंगे आप उसका हक कभी नहीं अदा कर सकते, कभी भी नहीं। आप अपने आप अपने बच्चों को जाया ना करें। और सीधी सी बात, आप चाहती हैं अपने बच्चों को ये हराम काम ना करवाना, आप अपने बच्चों को अल्लाह का बना दे, अल्लाह वाला बना दे, तो खुद बखुद वो बच्चा आपके साथ एहसान का सलूक करने लगेगा। तो कोशिश करें। अल्लाह ने कहा जो जो इंसान अपने पेरेंट्स के साथ अच्छा सलूक नहीं करता है तो वो हराम है, हराम अमल है कि वो पेरेंट्स के साथ अच्छा सलूक नहीं कर रहा है। नंबर 3 पे जो लिस्ट में आया है, वला तक्तुलु औलादकुम मिन इल्लाक, और ना तुम कत्ल करो अपनी औलादों का मुफलिसी के डर से। अब बताएं आप जरा, ये कितना प्रोपोगंडा चलता है या नारेबाजी चलती है या रैली निकाली जाती है कि दो बच्चा सुखी परिवार, और वो दो बच्चा भी दुनिया से चला गया तो आप खाली हाथ रह जाएंगे। ये किसी जोड़े का अगर बच्चा सामने ही चला गया, ये सब बेकार की बातें। लोग सोचते ना नहीं नहीं छोटा परिवार सुखी परिवार, नहीं ऐसा मत सोचिए, ये बिल्कुल इस आयत के खिलाफ बात है। अल्लाह तआला बोल रहे हैं कि तुम अपनी औलादों को मुफलिसी के डर से मत डरो। नहीं भाई बच्चा हो गया तो खाएगा कहाँ से, इसको अच्छी परवरिश करना है, ठीक है करें अच्छी परवरिश ना, लेकिन खाने पीने की वो फिक्र ना करें। क्योंकि जब इंसान दुनिया भी नहीं आता है ना, है वो माँ के पेट में, तब से अल्लाह सुभान तआला उसका रिस्क जो है वो लिख देते हैं कि फ्रॉम बर्थ टू डेथ ये क्या खाएगा, कितना खाएगा और कहाँ खाएगा, क्या मुझे इसको देना है, ईच एंड एवरी थिंग। तो मुझे और आपको फिक्र करने की जरूरत नहीं है। आप बोलो कि नहीं बाबा कत्ल तो कोई नहीं करता, तो ये एबॉर्शन वगैरह क्या है, उसी की शक्ल है, एक कत्ल कर देना, अल्लाह की पनाह। फिर उसके बाद अल्लाह ताला खुद बोल रहे हैं नहनु नरज़ुकुकुम व इय्याहुम, हम तुम्हें भी देते हैं रिस्क खाना पीना, हम उनको भी देंगे, जो आएगा वो अपने हिस्से का लेकर आएगा, वो तुम्हारे हिस्से का कुछ खाने वाला नहीं है। अच्छा क्या हुआ, अब देखिए कि जब जहां पर आज समाज में या दुनिया में इन चीजों की रोकथाम होने लगी, या फिर समझिए कि बहुत सारे प्रिकॉशंस निकल गए हैं, वहीं पर बेहयाई किस कदर आम हो गई है। कर लो जो करने का है, क्या हो गया अबॉर्ट कर देंगे ना, जरूरत क्या है रखने की। इंसानों के दिल से अल्लाह का डर निकल गया। आज जिसको देखो हर जो है एक्स्ट्रा अफेयर में मिलेगा ही मिलेगा आपको, कुछ ना कुछ इस तरीके की चीजें निकल गई हैं कि भाई जब वो रुकेगा ही नहीं तो जाहिर ही नहीं होगा पेट में, तो कर लो जो करने का है। इसीलिए अल्लाह ताला बोले वला तकरबुल फवाहिश, देखो बेहयाई के करीब भी मत जाओ। अगर आप समझना चाहें इस जुमले को, इस आयत को, बेहयाई मत करो नहीं कहा अल्लाह सुभान ताला ने, करीब भी मत जाओ। सोचने वाली बात है, हराम है ये भी, हराम है कि बेहयाई के करीब भी मत जाओ। आज आप देखिए कि किसी को आप कहें कि भाई सुअर का गोश्त खा लो, वो बोलेगा नहीं नहीं हराम है, मैं क्यों खाऊं। तो एक बात बताएं, फिर आज टीवी पर मोबाइल पर फहश मूवीज देखते हैं तो वो हराम नहीं है। यही है वो चीज कि किताब का एक हिस्सा तुम मानते हो, एक को नहीं मानते हो। फिर किसी को आप कहो ये क्या, तुम सुअर का गोश्त नहीं खा सकते लेकिन ये हराम काम तुम कर सकते हो। हैरत होती है मुझे और अफसोस भी कि टीवी पर ऐसे ऐसे स्क्रीन पर ऐसे ऐसे चीजें चल रही है कि वहीं बेटी बैठी है, वहीं बाप बैठा है, वहीं दामाद बैठे हैं, वहीं ससुर बैठे हैं, सारे लोग बैठे हैं, माँ बैठी है, बेटी बैठी है, और बेहयाई की चीजें जो है वो चल रही है और सबकी नजरों में वो चीजें आ रही है। घर का हर फर्द जो है वो हराम का काम कर रहा है, और घर के फर्द को बोलो भाई सुअर का गोश्त पका के खा लो तो कोई नहीं खाएगा। तो ये क्या, एक हराम काम कर रहे हो, तुम सोचते हो सुअर का गोश्त नहीं खाओगे तो तुम बच जाओगे, नहीं नहीं मैं तो बहुत बच गई, मैं तो नहीं खा सकती, तो दूसरा काम भी मत करो ना। एक हराम काम तुम करते हो और एक को मानने को तैयार नहीं हो। अल्लाह सुभान ताला बोल रहे करीब भी मत जाओ। और यकीन करें इन तमाम चीजों में बहुत ज्यादा आजमाइश है। जहां अल्लाह सुभान ताला ने मना किया बेहयाई के करीब भी मत जाओ, मा ज़ाहरा मिन्हा व बातन,
चाहे वो उसके जाहिरी पहलू पे हो या छुपा हुआ। क्या पता चला? जाहिरी बेहयाई की तरफ भी मत जाओ और छुपकर भी बेहयाई मत करो। ये मत सोचो चलो भाई मैंने जाहिर किया तो कोई देख लेगा और छुपके किया तो कोई नहीं देखेगा। गलत फहमी है, करीब जाने को भी मना किया गया है। कोई कर रहा है तो उसमें भी इन्वॉल्वमेंट मत रखो अपना। अब बेहयाई यही नहीं है कि तुम नंगी फिल्में देखो या तो तुम किसी के साथ रिलेशन रखो, यही नहीं है। बेहयाई की बहुत सारी चीजें आती है, हर वो चीज जिसमें बिगाड़ हो, हर वो चीज जो आपको अल्लाह से दूर कर दे। अवॉइड करें इन सब चीजों को, ये आपको हराम की तरफ लेकर चली जाएंगी। अब क्या हुआ कि जहां पर प्रिकॉशन लेना शुरू हो गया, जिसकी जो मर्जी वो कर रहा है, एबॉर्शन कर रहे हैं, ये कर रहे हैं, वो कर रहे हैं, और इस तरीके से बेहयाई आम हो गई। अब जब बेहयाई आम होती है तो डेफिनेटली नेक्स्ट स्टेप कत्ल का उठ जाता है। फिर तो अल्लाह सुभान व तआला ने मना कर दिया, वला तक्तुलुन नफ्सल्लती हर्रमल्लाहु इल्ला बिलहक। और देखो ना तुम कत्ल करना किसी भी जान का जिसे अल्लाह ने जो है वो मुहतरम बनाया है। अल्लाह ने हराम किया है कि नाहक तुम किसी की जान ले लो, इल्ला बिलहक, हाँ मगर हक के साथ। यानी कि दीन इस्लाम में देखिए कि ये है कि किसी ने किसी का कत्ल किया तो बदले में वो भी मारा जाएगा। ये रूल है अल्लाह के कानून का, ये रूल है, ठीक है, अल्लाह का ये कानून है कि अगर किसी ने किसी का कत्ल किया तो बदले में वो भी मारा जाएगा। अच्छा, अब यहाँ पे जो कत्ल की बात है, क्या हुआ, बेहयाई आम हुई, ऐसी ऐसी बातें हुई। अब देखिए कि चाहे किसी शोहर ने बीवी को देख लिया, बीवी ने शोहर को देख लिया, भाई ने बहन को देख लिया, बाप ने बेटी को देख लिया, कुछ करते हुए एट लास्ट वो नतीजा क्या निकलता है, कत्ल ही निकलता है ना। कितने केसेस हमने अपनी जिंदगी में ऐसे देखे हैं कि इस तरीके के मामलात होते हैं, बात कत्ल तक पहुंच जाती है। तो फौरन अल्लाह सुभान ताला ने आयत का अगला हिस्सा उतार दिया कि देखो देखो कत्ल तुम्हें नहीं करना है, किसी भी जान को नाहक क्यों नहीं मारना है। तो क्या पता चला, ये यहाँ तक कत्ल तक नहीं पहुंचना है तो सबसे पहली बात को आप मान लो, ला तुशरिकु भी शैया। बस देखिए कि जब इंसान के दिल में उसकी जिंदगी में शिर्क आ जाता है ना, सारे काम बहुत आसानी से कर लेता है। शिर्क आता ही कब है, जब अल्लाह का डर और उसका तक्वा निकल जाता है, और फिर दूसरे काम इस तरीके के इंसान बहुत आसानी से कर लेता है। आप आयतों का रब्त देखिए कितने खूबसूरती से अल्लाह सुभान तआला ने बयान किया है। क्या है ये बातें, ये क्या है, ज़ालिकुम वफ़ाकुम बिही लअल्लकुम तअक़िलून। इसकी वसीयत करता है तुम्हें अल्लाह इस कुरान के जरिए। क्यों भाई, क्यों बस पढ़ के गुजर जाए, नहीं, ताकि तुम अकल का इस्तेमाल करो। तो क्या पता चला, एक अकल रखने वाला इंसान ऐसे हराम काम नहीं करता है। उसको अकल है कि मुझे मेरे रब के साथ किसी को शरीक नहीं करना है, उसको अकल है कि पेरेंट्स के साथ अच्छा सुलूक करना है, उसको अकल है कि मुझे जो है वो दुनियादारी में नहीं पड़ना है, उसको अकल है कि अल्लाह ने मना किया है कि बेहयाई के करीब ना जाओ तो वो नहीं जाता है। यस, इसका अल्टीमेट क्या मिलेगा उसको, वो बेहयाई के करीब नहीं जाएगा तो कतल तक बात भी नहीं पहुंचेगी, अल्हम्दुलिल्लाह। इस तरीके से स्टेप बाय स्टेप अल्लाह सुभान व तआला ये बेकार के कामों से उस अपने बंदे को बचा लेते हैं। अकल का इस्तेमाल करें। अल्लाह सुभान व तआला ने देखिए इतनी खूबसूरत किताब दी है और इतने प्यारे रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात हमारे पास हैं, तो जब आप इसको फॉलो नहीं करोगे तो इस तरीके के अमल होंगे, यस डेफिनेटली होंगे। चलिए उसके बाद और भी हुक्म दिया जा रहा है, और क्या है वो, और क्या चीज हराम है, वला तकरबु माल यतीम इल्ला बिल्लती हिया अहसन हत्ता यबलुग अशुद्दह। आयत नंबर 152 में अल्लाह सुभान व तआला बता रहे हैं कि देखो ये भी चीज हराम है, मना कर रहे अल्लाह कि नहीं तुम करीब जाना यतीम के मालों के, हाँ मगर अच्छी नियत से, यहाँ तक कि वो पहुंच जाए अपनी सूझबूझ जवानी की उम्र को। ये क्या बात हो गई, देखिए यतीम जो बच्चा होता है, यतीम वो समाज के सबसे कमजोर तबके में उसकी काउंटिंग होती है, वो समाज के सबसे कमजोर कैटेगरी में आता है। एक बाप ना हो किसी बच्चे का तो वो अपने आप पे इतना बेबस होता है। हमने बहुत सारे बच्चों को देखे, बहुत सारे, तो मैंने कहा ना कि देखिए कि
देखिए ना, आप हमेशा रहने वाली, ना मैं हमेशा रहने वाली, ना हमारे हमारे बच्चे हमेशा रहने वाले, लेकिन अपने बच्चों के जहन को बना कर जाइए, उनको अल्लाह का बना कर जाइए। आप दुनिया में रहें या ना रहें, आपके पीछे वो कुछ गलत काम ना कर सके। अब यहाँ पर बताया जा रहा है, कितना खुलासा किया अल्लाह सुब्हान तआला ने, यतीम जो होते हैं, जिसके बच्चे यतीम हो जाते हैं, ऐसे शख्स जब चला जाता है दुनिया से, तो आप देखिए समाज में ना उसको अच्छी नजर से देखा जाता है, उनके पास जो चीजें हैं समाज उसको लेने की कोशिश करता है। बहुत कम लोग हैं कि बड़ी ईमानदारी से उनकी चीजों को जो है जू का तू वापस कर दे। ठीक है, यतीम के माल की तरफ अल्लाह ताला बोल रहे हैं करीब भी नहीं जाना है। देखिए लेना देना तो छोड़ दें, आप बात की बात है, करीब भी मत जाओ। सोचिए आप जरा, नाहक उनके जो है वो माल का इस्तेमाल मत करो। सूरह निसा में तो इतनी डिटेल, इतनी सारी आयतें आई हैं इनके ताल्लुक से, यतीमों के ताल्लुक से। देखिए यतीम जो होता है, फॉर एग्जांपल अगर लड़की कोई यतीम है या लड़का, तो कब तक उनकी यतीमी रहती है? लड़का देखिए कि यहाँ पर अल्लाह सुब्हानहू तआला ने खुद बता दिया अशद्दु, ये अशुद्दा, कि जब तक वह अपनी जवानी को नहीं पहुंच जाता है, आप उसके अंदर एक विजडम ना देख लें, हिकमत ना देख लें, या आप उसके अंदर जो है एक समझदारी ना देख लें, उसका माल उसको वापस ना करें। ठीक है, जब वो समझदारी को पहुंच जाए तो उसका माल उसका जू का तू वापस कर दे। सूरह निसा में तो यहाँ तक कह दिया गया है कि उसके माल को इस्तेमाल मत करो। हाँ अगर कोई जैसे गरीब है बंदा, भाई उसके 3-4 बच्चे हैं और वो उतना है, उसको इनफ नहीं होता है, यानी नहीं पूरा कर पाता है, वो एक बच्चे की परवरिश नहीं, ठीक है, अल्लाह सुभान तआला ने इजाजत दी है, आप उसके माल में से इस्तेमाल कर सकते हो, लेकिन एक कर्ज के तौर पर, कर्ज के तौर पर कि हाँ मैं इसमें से लेता हूँ, मैं इसे लौटा दूंगा। और अगर नहीं इतना कर सकते हो तो उस बच्चे पर जितना खर्च होता है उतना ही इस्तेमाल करो। और अगर कोई अल्लाह सुब्हान तआला कह रहे हैं कि कोई गनी है, मालदार है, तो उसके माल में से कुछ भी ना ले। ना कुछ लोगों की आदत होती है ना, अपनी प्रॉपर्टी दबा के रखें, कोई यतीम परवरिश, उसकी परवरिश में आया तो उसके माल में से अपने बच्चों को भी पालन पोषण और सारी एजुकेशन का खर्चा निकालते हैं। तो इतनी चापलूसी मत करो। अल्लाह सुबहाना ताला बोल रहे हैं कि अगर तुम्हें उनके माल के करीब जाना पड़े, इन द सेंस कि अगर माल इस्तेमाल करना पड़े तो अच्छी नीयत से करो। अच्छा, एक लड़की अगर यतीम है तो उसकी यतीमियत कब खत्म होती है? जब वो किसी के निकाह में चली जाती है तो उसकी यतीमियत जो है वो खत्म हो जाती है। ठीक है, फिर उसके बाद अगली बात क्या अल्लाह सुबहाना ताला बता रहे, वह औफुल कैला वल मीज़ान बिल क़िस्त, और पूरा करो नाप और वजन इंसाफ के साथ। दैट मीन्स कि जो इंसान नाप और तोल भी अगर बराबर नहीं करता है वो हराम कमाई खा रहा है। अल्लाह की पनाह, सोचिए जरा कितना अपने आप को बचाने की जरूरत है इंसान को, किस कदर। आप सोचिए, आप निकल जाएं बाजार में, 100 में से 1 बंदा कोई मिलेगा जिसका तराजू सही होगा। और इस चीज पर देखिए कि अक्सर मेरा जो कभी कभी ऐसा होता है कि मैं बहुत ज़्यादा इन सब चीज़ों का केयर करती हूँ, सामने वाले का तराजू सही है नहीं सही है, और मुझे अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी वेट का अंदाज़ा है हाथ में रख कर ही काफ़ी, कि हाँ ये प्रॉपर होगा या नहीं होगा। अल्लाह सुबहान ताला ने पता एक एक समझ ये दी है कि जो भी चीज़ें हैं अगर मैंने ली, उसको वेट किया, हाथ में दे दिया, तो अल्लाह के हुक्म से वो बराबर वेट निकलता है। कम ज़्यादा मुझे ज़रा भी लगा तो मैं कहीं और भी उसको तुलवा लेती हूँ। अक्सर जो है दुकानदारों से मेरी बहस भी इसी तरीके से होती है कि आपका तराजू सही नहीं है, और नहीं सही है तो नहीं सही है। और फिर उसके बाद काफ़ी मेरे शौहर भी समझाए तो जाने दो, वो अपनी आखिरत ख़राब कर रहा। मैंने कहा मैं क्यों जानबूझकर, मैं तो उसको पूरे पैसे दे रही हूँ ना, मैं जानबूझकर अपना नुकसान नहीं कर सकती। सब बोले नहीं, तुम्हारा कहाँ नुकसान हो रहा है, इसमें तो उसका हो रहा है। इसी तरीके से यानी मैं बहुत केयरफुल रहती हूँ, हालांकि पूरा मार्केटिंग मुझे खुद अकेले करनी पड़ती है, घर की जो भी है ऐसा, तो सोचने वाली बात है। तो देखिए कि समझाइए, ऐसा कोई अगर आपको दिखे उसको समझाइए, भाई जो कमा रहे हराम कमा रहे, ये तुम अपने बच्चों को खिलाओगे क्या खून में असर करेगा वो, आराम से हिकमत से आप समझा सकते हो। क्या पता आपका एक समझाया हुआ अगले के दिल में अल्लाह सुबहान तला बात उतार दे और वो बड़ी ईमानदारी से करने लगे। और देखिए जो ईमानदारी से करता, भले थोड़ा उसको मिल रहा है, लेकिन बड़ी सुकून की उसकी जिंदगी होती है, क्योंकि हलाल में तो अल्लाह सुबहान तआला ने बड़ी बरकत रखी है, वो सुकून की बरकत होती है। जाहिरी भाई उसके पास बहुत माल नहीं होगा, ये तो पक्की बात है, ओके,
जाहिरी कोई एकदम रौनक चमक धमक नहीं होगी, लेकिन एक सुकून की जिंदगी अल्लाह सुभान ताला ने जो उसको दी है वो असल में जो है असल चीज है। ठीक है, तो अगर कोई नापतोल सही नहीं करता दैट मीन्स वो भी हराम है, अल्लाह ताला बोल रहे हैं ला नुकल्लिफु नफ्सन इल्ला वुसअहा, ये है वो असल बात। कोई ये कहे नहीं बाबा मैं तो ऐसा नहीं कर सकती, इसके बगैर तो मार्केट नहीं चलता है, मैं तो ऐसा भी नहीं कर सकती वैसा भी नहीं कर सकती, तो अल्लाह सुभान ताला ने कहा मुझे मत समझाओ, ला नुकल्लिफु नफ्सन इल्ला वुसअहा, बड़ी खूबसूरत बात, नहीं हम बोझ डालते किसी पर मगर उसकी ताकत के जितना। सोचिए आप जरा, अल्लाह सुबहान ताला ने कहीं पर भी ऐसा हुक्म नहीं दिया है या ऐसा अमल करने को नहीं कहा है जो उसका बंदा नहीं कर सकता है। आप अगर अपने हिस्से का काम करती हैं चाहे वो घर का हो बाहर का हो, तो अल्लाह सुबहान ताला ने आपको पैदा किया है, मुझे पैदा किया है, एंड ही नो बेटर कि मेरा ये बंदा मेरी ये बंदी क्या कर सकता है। उसके अकॉर्डिंग अल्लाह सुबहान ताला मुझे और आपको इस दुनिया में ड्यूटीज देते हैं। तो कोई भी अपने आप को अगर ज्यादा काम करता हाय रे मैं बेचारी मैं बहुत काम करती हूँ ऐसा ना सोचे, बल्कि ये कहे ला नुकल्लिफु नफ्सन इल्ला वुसअहा, मुझे कोई कहता है तो मैं इसी आयत को उसके सामने पढ़ देती हूँ, भाई हो सकता है जो तुम काम करते हो मैं वो नहीं कर सकती, तुम्हें ऐसा लगता है ना कि मैं जो काम करती हूँ तो तुम नहीं कर सकते, तो भाई तुम जो करते मैं वो नहीं कर सकती। एक दफा ऐसी बात हो रही थी किसी से, नहीं आप बहुत काम करती हैं ऐसे, यू नो थे रिश्तेदार मिलने जुलने वाले, कोई भाई साहब ऐसे कर रहे थे कि अपी आप बहुत काम करती है वो, तो मैंने कहा कि भाई देखो तुम्हारी बीवी जो करती शायद मैं वो ना कर सकूँ ना, तो बोले अरे नहीं ऐसा हो ही नहीं सकता। मैंने कहा तुम्हारी बीवी रात को 2 बजे सो के दोपहर में 1 बजे उठती, मैं ये नहीं कर सकती। भाई ये भी बड़ी कमाल की बात है, इंसान कैसे जो है इतनी रात को सोकर और इतनी दिन में सोते रहता है, ये बड़ी कमाल की बात मुझे लगती, मैं तो ये नहीं कर सकती बिल्कुल भी। मैं चाहे 1 बजे सो 2 बजे सो, मुझे बिफोर फजर तहज्जुद में उठना ही उठना है अल्लाह के हुक्म से, अल्हम्दुलिल्लाह। पूरी रात भी नहीं सो तो अल्लाह के हुक्म से, और कमाल की बात देखिए कि जो मेरा एक माइंड सेट हुआ है या मेरा जो शेड्यूल है वो डेली का डेली मुझे करना है, चाहे मैं पूरी रात जाके मेरा कुछ काम करूँ या कुछ भी, दिन के काम थोड़ी हम रोक सकते ना। तो ये है देखिए भाई, उसको अल्लाह सुभान ताला ने उसकी ताकत के मुताबिक सोने की इतनी वो दी है, तो मैं तो नहीं कर सकती ऐसा। देखिए कभी भी आप किसी को देख के हाय बेचारी ना कहें और खुद को भी ना कहें, इंजॉय करिए इस आयत को, बड़ी खूबसूरत बात लगती है अल्लाह सुभान ताला की किताब की मुझे ये। जब आप देखिए कि आयतों को इंजॉय करेंगे ना अपनी जिंदगी में, यकीन करिए बड़ा हल्का फुल्का महसूस करेंगे। आपका वजन भी 100 किलो होगा ना तो भी आप अपने आप को बड़ा हल्का फुल्का महसूस करेंगे। असल वजन तो देखिए इंसान के जहन में और उसके दिल में होता है, जिम्मेदारियों का वजन, जहन पे जोर पड़ना, इतना अपने आप को अल्लाह के हवाले कर दे, अल्लाह मुझसे तुझे जो काम लेना है तू ले ले, मैं तैयार हूँ, बस एक बार बोल के देखे, लेकिन ईमानदारी से, हाँ बोलने के बाद मुकरिएगा नहीं, ठीक है। वही कुल तुम फादिलू, आगे अल्लाह सुभान ताला क्या बता रहे हैं, और जब भी तुम कहो तो क्या कहो, अदल करो, गैर जिम्मेदारी से बात मत करो। बड़ी सख्त बात है, सोचिए आप जरा, अल्लाह सुभान ताला बोल रहे हैं जब भी बात करो अदल की बात करो, अगर तुम अदल की बात नहीं करते हो दैट मीन्स तुम हराम बात करते हो। वलौका नजा कुर्बा, ये बड़ी बड़ी मुश्किल बात है आज के टाइम में, तो मैं समझती बहुत मुश्किल है, लेकिन अल्लाह का शुक्र है मुझे अल्लाह ने इस पर अमल की तौफीक दी, अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह तआला बोल रहे हैं चाहे वो तुम्हारा मामला करीबी रिश्तेदार का ही क्यों ना हो, अदल और इंसाफ की बात करो। आपका शौहर गलत है तो हाँ ठीक है गलत है, भाई सही है तो हाँ ठीक है भाई सही है, आपके शौहर सही है भाई गलत है तो हाँ ठीक है भाई गलत है शौहर सही है। ये ना सोचे नहीं भाई मेरा भाई है मैं उसके खिलाफ नहीं बोल सकती, मैं भाभी गलत है तो भाभी को बोले, भाई गलत है तो भाई को बोले, ऐसा नहीं होना चाहिए। आपकी भाभी और आपकी मम्मी का झगड़ा हुआ, चूंकि मेरी माँ है भाई मैं उसके खिलाफ नहीं बोल सकती, और भाभी आपकी सही है तो भी आप उसको उसके खिलाफ बोले जा रही है, ये नहीं होना चाहिए। रखे मैंने इस चीज को बड़े करीब से एक्सपीरियंस किया है, बहुत करीब से, हालांकि इस चक्कर में सारे रिश्ते नाते छोड़ के चले जाएंगे आपको, जाओ भाई जाओ मेरे को कुछ फर्क नहीं पड़ता है, जिसको जाना है उसको जाओ, जो सही बात है मैं वही कहूंगी, अगर ठीक है मेरी भाभी सही है तो मैं भाभी की साइड से कहूंगी, मेरे अब्बा नहीं सही है बहन नहीं सही तो उनकी तरफ से नहीं कहूंगी। तो इतनी हिम्मत इतनी जुर्रत लेकर आइए अपने अंदर, ये मत डरिए कि नहीं मेरी माँ छोड़ देगी, मेरे अब्बा छोड़ देंगे, मेरा भाई छोड़ देगा, मेरे शौहर छोड़ देंगे, जाओ छोड़ के जाओ। अल्लाह सुबहान ताला आपकी नियत को जानते हैं कि आप एक बार तो इस आयत पर अमल करके देखें, नहीं किया दैट मीन्स
हराम काम किया आपने, सोचिए आप जरा, हैरत हो रही है आपको इन सबको सुनकर। हमने तो सुना था भाई सुअर का गोश्त नहीं खाना, मुर्दार नहीं खाना, शायद यही हराम की कैटेगरी में आता होगा। नहीं, ये तो कुछ नहीं, आगे चले, आगे इंशाल्लाह सूरह हुजरात में पहुंचेंगी ना, वहां जाके और आपको हराम की लिस्ट मिलेगी। मजीद अल्लाह ताला बोल रहे हैं, वो भी अहदिल औफू, और ये भी हराम है कि तुम किसी से वादा करो और उसको पूरा ना करो। अल्लाह ताला बोल रहे पूरा करो, वादे को पूरा ना करना भी हराम है। ज़ालिकुम वस्वाकुम बिही लअल्लकुम तज़क्करून, ये अल्लाह सुभान ताला तुम्हें हुक्म दे रहे हैं, वसीयत कर रहे हैं इस कुरान के जरिए, क्यों? ताकि तुम सुधर जाओ। आप बोलोगे क्या है, हम क्या बिगड़े हुए हैं क्या? आप बोल रहे सुधर जाओ, मैं थोड़ी बोल रही हूँ, अल्लाह सुभान ताला बोल रहे हैं ना, नसीहत हासिल करो, सुधर जाओ। आज समाज में देखे कि हर दूसरा तीसरा बंदा आपको ऐसा मिलता होगा जो इस बुराई में जरूर फंसा हुआ है। अल्लाह सुभान ताला बोल रहे एक बात याद रखो, वन्ना हाजा सिराती मुस्तकीमा फत्तबिउहू। सुभान अल्लाह, बहुत प्यारी बात है, बेशक ये मेरा रास्ता ना बड़ा सीधा है, तो क्या करे, क्या करे? अल्लाह ताला बोल रहे फत्तबिउहू, फिर तुम सब इसी रास्ते की पैरवी करो, तुम सब इसी रास्ते पर चलो, इसको फॉलो करो। वला तत्तबिउ सुबूला, और नहीं तुम चलो मुख्तलिफ रास्तों के, वरना क्या होगा? फतफर्रक बिकुम अन सबीलिही। कितनी सच्चाई है इस बात में, आप खुद एग्री करेंगे, अगर तुम मेरे रास्ते को छोड़कर किसी और के रास्ते पर चलोगे तो वो हटा देंगे तुम्हें मेरे इस सीधे रास्ते से। मानती हैं आप, एग्री है इस बात से? नोट कर लें, आयत नंबर 153 ऑफ सूरतुल अनआम लिख ले बड़ा बड़ा कहीं पर, अपने घर में इसका फ्रेम बना के लगा लें। जब भी आपसे ये किताब और सुन्नत का रास्ता छूटा तो डेफिनेटली आप तफर्रुक में पड़ जाएंगे। तफर्रुक में पढ़ने की शुरुआत ही किताब और सुन्नत को छोड़ने से होती है, और ये अल्लाह सुभान तआला खुद कह रहे हैं, मैं नहीं कर रही। मत पढ़े फिरकों में, मत पढ़े जो है वो दूसरे रास्तों पर, मत चले दूसरे रास्तों को फॉलो ना करें, उसी रास्ते को फॉलो करें जो आपको अल्लाह और उसके रसूल से मिला दे। अल्लाह सुबहान तला बरदार है। देखिए तीसरी दफा क्या, एक बात को अल्लाह सुबहान तला 3 दफा कहें तो आप सोचिए कितनी बड़ी इंपॉर्टेंट है उस बात में। ज़ालिकुम वस्वाकुम बिही लअल्लकुम तत्तकून, देखो मैं तुम्हें समझा रहा हूँ, मैं तुम्हें वसीयत कर रहा हूँ इस कुरान के जरिए, हो सकता है कि तुम गौर व फिक्र करो, हो सकता है कि तुम अपने आप को बचाने में जो है वो फिक्र में लग जाओ। देखिए पूरा कुरान, मैंने तो एक ही मैसेज लिया पूरे कुरान से, अपनी फिक्र करो, अपनी फिक्र करो। आप देखिए इन बातों पर अमल करेंगे तो आपका बनेगा, आप किसी और का थोड़ी बना रही है। नहीं करोगे तो आपका बिगड़ेगा, मैं नहीं करूंगी तो मेरा बिगड़ेगा। अल्लाह सुभान तआला वही बोल रहे हैं, खुद को बचाने की फिक्र करो, इसलिए मैं तुम्हें इस कुरान के जरिए तुम्हें नसीहत कर रहा हूँ, वसीयत कर रहा हूँ। सुभान अल्लाह, कितनी प्यारी बात है, सोचिए आप जरा। अल्लाह अकबर, देखिए इन आयतों को आम करिए लोगों में। ये कुरान हमें चूमने चाटने के लिए या मुर्दे पे पढ़ने के लिए नहीं दी गई है। क्यों दी गई है? 3 जगह पर अल्लाह ताला बता रहे हैं, नसीहत कर रहा हूँ, देखो मैं इस कुरान के जरिए समझा रहा हूँ, बस समझ जाओ तो अच्छा ही है। कि जज़ाकुमुल्लाहु खैर। अव्वा मैं तेरी रहमत की उम्मीदवार हूँ, फिर मुझे एक लम्हे के लिए भी मेरे नफ्स के हवाले न कर और मेरे सब हालात संवार दे, क्योंकि तेरे सिवा कोई माबूद नहीं है। अव्वा मैं तुझसे नफे बख्श इल्म, पाकीज़ा रिज़्क़ और कबूल होने वाले अमल का सवाल करती हूँ। अव्वा मुझे फ़ायदा दे उसके साथ जो तूने मुझे सिखाया है, और मुझे सिखा जो मेरे लिए फ़ायदेमंद हो, और मेरे इल्म में इजाफा फरमा दे। आमीन। अब्बा मेरे गुनाहों को बख्श दे, मेरे घर में वुसअत फरमा और मेरे रिज्क में बरकत अता फरमा। अब्बा मुझ पर मेरे बुढ़ापे के करीब और मेरे उम्र के खात्मे तक अपना रिज्क कुशादा कर रखना।
वाह, मेरी किफ़ायत को अपने हलाल के साथ अपने हराम से बचा और मुझे अपने फजल से अपने सिवा हर किसी से बेनियाज कर दे। आमीन या रब्बी। अल्लाह, जो रिस्क तूने मुझे अता किया है उसमें मुझे इनायत और बरकत अता फरमा और मुझे हर गायब होने वाली चीज़ का बदला भलाई के साथ अता फरमा। आमीन या रब्बल आलमीन। अल्लाह, कोई काम आसान नहीं मगर जिसे तू आसान कर दे, और जब तू चाहता है मुश्किल को आसान कर देता है। तो अब्बा, इन दुआओं के साथ मैं तुझसे दुआ करती हूँ कि तेरी किताब को समझना हम पर आसान कर दे, तेरी किताब को समझकर उस पर अमल करना हमारे लिए आसान कर दे। इंशाअल्लाह, आमीन या रब्बल आलमीन। सुभानल्लाहि व बिहमदिही, सुभानकल्लाहुम्मा व बिहमदिका, नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। सुभान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून, व सलामुन अलल मुरसलीन, व अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتينا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. آمين يا رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.